आप देखिए इसमें आवाज़ नहीं है, थोड़ा सा बजा और उसके बाद में आवाज़ ही नहीं दिया। और फिर देखिए जो प्रॉब्लम है ना उसको मैं फाइंड कर लिया हूँ। कभी कभी इसको ऑन करते हैं उसके बाद में इसमें आवाज़ नहीं आता है, तो वो प्रॉब्लम आता कहाँ से है वो मैं आपको बताऊंगा। और इसका बैटरी भी चेंज करना है, तो बैटरी कैसा रहता है वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए आपको क्या करना होगा, देख सकते हैं यहाँ पे जाली लगा हुआ है और इस साइड में देख सकते हैं कोई भी स्क्रू वगैरह आपको नहीं दिख रहा होगा, तो यहाँ जाली है। तो जाली हटाइएगा ना तो यहाँ पे आपको स्क्रू देखने को मिल जाएगा। तो इसको हम जाली हटाते हैं। तो एक ओपनर ले लीजिएगा, तो मैं जैसे कर रहा हूँ देखिए कुछ इसी प्रकार से साइड से कीजिएगा, आसानी से निकल भी जाता है, कोई ज़्यादा इसमें दिक्कत नहीं होता है निकलने में। तो बस मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये ओपन हो गया। ओपन होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, देखिए ओपन होने के बाद यहाँ पे और यहाँ पे स्क्रू लगा हुआ है, ठीक है। तो आपको स्क्रू खोलना कैसे है, एक स्क्रू ड्राइवर लीजिएगा और यहाँ पे देखिए इससे मैं खोल के दिखाता हूँ। सबसे मैं खोलता हूँ, चलिए हम इसको खोल कर फिर आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों हम इसका स्क्रू यहाँ से खोल लिए हैं और खोलने के बाद फिर आपको दिखाते, देखिए और यहाँ से साइड है ना, यहाँ से इसको फिर ओपन करना होगा। देखिए तो यहाँ से आपको ये सब हो गया और देखिए यहाँ पे देख सकते हैं ये ओपन हो रहा है। तो इसको ओपन करने के दौरान में आपको आराम से धैर्य से करना होगा ओपन। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि कुछ लोग इसको जल्दबाजी में तोड़ भी देते हैं, उनको पता ही नहीं रहता है कि स्क्रू कहाँ पे है। तो देखिए यहाँ पे ये ओपन हो गया। ओपन होने के बाद इसको हम निकालते हैं इसके अंदर से। तो देख सकते हैं इसके अंदर में कुछ इस प्रकार का सीन है। तो ये इसका बैटरी हो गया और ये स्पीकर हो गया और यहाँ लाइट है और ये इसका बोर्ड है। तो इसका बोर्ड मैं आपको निकालता हूँ फिर दिखाते हैं कि इसका बोर्ड किस प्रकार का है। तो देखते हैं इसमें स्क्रू। तो दोस्तों देखिए इसका जो मेन बोर्ड है वो ये है। तो इसका मेन बोर्ड ये है। और दोस्तों यहाँ पे आप रेड, कभी भी आप रेड जो देखिएगा ऐसा कनेक्टर वो बैटरी का होता है और लाइट का भी है। इस साइड में आपको दिखाते हैं और स्पीकर का कनेक्टर मैं आपको दिखाता हूँ। तो आपको देखिए यहाँ पे आप देख लीजिएगा कि कौन किसका है। तो ये स्पीकर का है वाइट में और ये बैटरी का और ये लाइट वगैरह का है। तो कभी कभी स्पीकर ठोकने से या करने से यहाँ पे लूज हो जाता है, या इसको निकाल कर फिर से आप इसको लगाइएगा और नहीं तो आप इसको रिसोल्डिंग कर दीजिएगा दोनों पॉइंट पे। कभी कभी हिल जाता है गिरने के बाद तो वो प्रॉब्लम आता है, कभी आवाज़ आएगा या नहीं आएगा। और इसका बैटरी बदलना काफ़ी आसान है। तो ये इसका बैटरी है और देख सकते हैं, और यहाँ से आप बैटरी चेंज कर सकते हैं यहाँ से निकाल कर। तो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए अभी साउंड नहीं है, साउंड नहीं आया, ऑन हो गया लेकिन साउंड नहीं है। चलिए हम इसको फिर से हम इसको निकाल कर लगा के दिखाते हैं आपको। और फिर देखते हैं हम। देखिए इसमें आवाज़ नहीं है, थोड़ा सा बजा और उसके बाद में आवाज़ ही नहीं दिया। और फिर देखते हैं। तो इसको हम रिसोल्व करते हैं, उसके बाद फिर लाकर आपको दिखाते हैं। देखिए इसमें प्रॉब्लम समझ में आ गया ना कि कभी साउंड देता है कभी नहीं देता है। तो चलिए इसको हम रिसोल्व करके फिर आपको दिखाते हैं कि क्या वर्क कर रहा है। तो दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम है ना उसको मैं फाइंड कर लिया हूँ। तो जैसा कि मैं इसको रिसोल्व किया हूँ उसके बाद भी इसको ऑन करते हैं तभी भी इसमें आवाज़ आता है जाता है। तो वो प्रॉब्लम कहाँ से, चलिए हम आपको बताते हैं। तो वो प्रॉब्लम सिंपली कहाँ से, देखिए जैसा कि मेरा बोर्ड हुआ और यहाँ ऑन ऑफ बटन है और ये स्पीकर है। देखिए इसको ऑन करें और देखिए इसका जो प्रॉब्लम है ना वो स्पीकर से, स्पीकर पर हल्का दबा के रखिएगा तो साउंड आएगा वरना नहीं आएगा। तो सिंपली इसका स्पीकर ख़राब है तो आपको एक स्पीकर चेंज कर लेना होगा
उसके बाद आपका प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा। तो मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ, देखिए देखिए अभी तो बजा। देखिए इसका जो प्रॉब्लम है वो स्पीकर से है, 100% स्पीकर से है। देख रहे हैं आवाज़, देखिएगा फड़फड़ाएगा ऐसे करने से। देखिए देखिए अभी तो आया ही नहीं, और उसके बाद दिखाते हैं इसका। देखिए इसका स्पीकर चेंज करने के बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आई होप अगर आपके साथ भी मतलब ऐसा प्रॉब्लम आए, कभी स्पीकर बजे या ना बजे, तो वहाँ पे देख लीजिएगा रिसोल्व करके। उसके बाद नहीं आएगा तो फिर आपको स्पीकर चेंज करना होगा, क्योंकि गिरने के दौरान होता है कि स्पीकर का वायर हट जाता है। तो आई होप मेरे वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिला है, आपको कुछ जानकारी मिला है। तो आपको क्या करना है, एक लाइक, एक कमेंट, और मेरे चैनल पर आए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मैं आपको फुल जानकारी दे दिया हूँ। बैटरी बदलना कोई बड़ी बात नहीं है, और यही रहता है। तो ये प्रॉब्लम आए तो आपको क्या करना है, बस स्पीकर चेंज कर लीजिए। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं तब तक के लिए बाय।